बहुत से मोबाइल में प्रॉब्लम आती है स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते। अभी न्यू फ़ोन आने लग गए तो उसमें प्रॉब्लम आने लग गई भाई। अपनी वॉइस नहीं आती स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने सेटिंग में जाना है। अगर सेटिंग में सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। इसके बाद ऊपर सर्च करना है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। स्क्रीन रिकॉर्डिंग आ गया है, ठीक है। तो इसमें आपको अलाउ कर देना है जो भी नोटिफिकेशन है, ऑडियो डिस्क्रिप्शन, ये अलाउ कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, स्पीक माइक्रोफोन ऑल ब्लैक बैक ले लेना है। इसके बाद आप से जाके ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग इस पर क्लिक करके